भाई कभी सोचा है कि छींकते वक्त आंखें क्यों बंद हो जाती हैं? ऐसा क्या खतरा है? असल में जब नाक में कोई गड़बड़ चीज घुसती है, जैसे धूल, मिर्ची, तो हमारा शरीर अलर्ट हो जाता है। नाक के अंदर से सेंसर्स तुरंत दिमाग को सिग्नल भेजते हैं, इमरजेंसी, कुछ निकालो, और दिमाग कहता है छींक मारो। अब छींकते वक्त हमारी मांसपेशियां इतनी तेजी से काम करती हैं कि आंखें अपने आप बंद हो जाती हैं। ये एक रिफ्लेक्स है। कुछ लोग कहते हैं कि आंखें खुली रखो तो बाहर निकल जाएगी, पर भाई ऐसा कुछ नहीं होता। तो अगली बार जब छींक आए तो आंखें बंद होने दो। ये तुम्हारे शरीर का सुरक्षा सिस्टम है।